दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज के इस वाले वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा प्रैंकस्टर एप्लीकेशन कैसे यूज़ करना है, कैसे चलाना और कैसे अपने दोस्तों को आप उल्लू बनाओगे इस एप्लीकेशन के थ्रू। सबसे पहले आपको प्रैंकस्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आता है, आपको वेट करना है। यहाँ पर आपको एक ऐड देखने के लिए मिलेगा, तो ऐड आपको देख लेना है। उसके बाद बताता हूँ करना क्या है आपको। जैसे ही ऐड आपका पूरा आ जाएगा, ऊपर आपको कट होने का ऑप्शन आ जाता है। अब यहाँ पर हॉट में आपको बहुत सारी आवाज़ें मिल जाती हैं। जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो किसी भी आवाज़ से आप अपने दोस्त का जो है उल्लू बना काट सकते हो। जैसे यहाँ पर देखिए प्रैंक साउंड में आपको बहुत सारी चीज़ों की साउंड मिल जाती हैं, जिससे आप अपने दोस्तों को डरा सकते हो और मज़े ले सकते हो। अब यहाँ पर माई स्पेस का ऑप्शन मिल जाता है। माई स्पेस पर देखोगे तो नॉर्मल सी चीज़ें मिल जाती हैं। अब जैसे मैं प्रैंक साउंड पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर देखिए फाट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर पादने की आवाज़ आती है। जैसे यहाँ पर देखोगे तो मैं आवाज़ बढ़ा देता हूँ। यहाँ पर थोड़े ऐड देखने के लिए आपको मिलते हैं, क्योंकि फ्री एप्लीकेशन है तो ऐड को आपको इग्नोर मानना है, लेकिन दोस्तों में आपको मज़ा बहुत ज़्यादा दिलवा देगा। ठीक है, तो यहाँ से मैंने ऐड को कर दिया है कट। ऐड को कट कर देने के बाद आपको देखिए कुछ इस तरीके से आवाज़ आएगी। ये बड़ा गंदा लगता है मेरे को ऐड, जब ये पूरे उसके प्ले स्टोर के अंदर चले जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आता है, तो आप इससे मज़े ले सकते हो कि दोस्त आपका परेशान हो जाएगा किसने ये काम करा है। ठीक है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर बहुत सारी जो है साउंड दे रखी है। अभी मैं यहाँ पर देखिए ये ऐड देख लेता हूँ, तो ऐड को कट करने के बाद आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्किप कर दिया और यहाँ से मैंने कट करने वाला हूँ अभी। तो यहाँ पर देख सकते हो हॉट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बहुत जो ज़्यादातर लोग यूज़ कर रहे हैं, जैसे हेयर ड्रायर का, यहाँ पर देखोगे तो मैन सक यानी छींकने का, और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर हेयर क्लिप यानी कि हेयर कटर का जो करते हैं ना, मशीन से काट देते हैं वैसा कुछ। तो यहाँ पर आपके सारे साउंड मिल जाते हैं, हेयर क्लिपिंग वगैरह वगैरह, तो जिससे भी आप मज़े ले सकते हो। ठीक है, तो यही है हमारे यार जो है प्रैंकस्टर एप्लीकेशन के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। कोई भी कन्फ्यूजन आती है तो कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।